हाय गाइस, कैसे हो आप? आई होप आप सब बढ़िया है। सो गाइस अभी हम ये हमारी पीछे गाड़ी खड़ी है, तो अभी हम चलते हैं, आगे दिखाते हैं आपको। गाइस अभी निकलते हैं हम। चलिए तो चलते हैं। तो अभी हम कांगड़ा पहुंचने वाले हैं। पीछे हमारे पूरी फैमिली बैठी है। मम्मी उधर ले आ जा, उधर ले आ जा। सो गाइस अभी हम कांगड़ा पहुंच चुके हैं मेन मार्केट। तो अभी हम जा रहे हैं धर्मशाला मैक्लो। तो दिखाते हैं आगे आपको। एक बार आप व्यू चेक कर लो सामने का। तू मेरा कोई ना होके भी कुछ लागे। बड़ी गड्डी बुक करा लिया। आपको कॉन्टैक्ट नंबर हम लिंक में डाल देंगे और एनी टाइम अगर मकलोडगंज की राइड चाहिए तो बंटी जी से कॉन्टैक्ट करें मेरे साथ। चुप हो जा सातवीं फेल, चुप हो जा। है ना। और क्या ओ भाई ज्यादा गाड़ी है। कितना दे दे आगे देखो सर, आगे दिखा रहो, टेंशन मत लिया। ड्राइवर चेंज करना होना हाँ जी। गेयर चेंज हो, ड्राइवर नहीं। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। हम पहुंच चुके हैं बागशू। तो कुछ इस तरह की लोकेशन है, पीछे दिखाते हैं आपको। 10 मिनट अच्छे ठीक है भाई, आई या नो इन्हें कर देना। आ जाना भाई। ठीक है ठीक है, चलते हैं अभी हम। सो गाइस अभी चलते हैं, ये हमारी फैमिली पूरी। अरे तेरे बैग ले को चल, एक बैग, 2 बैग, 3 बैग। तो अभी हम एंटर कर चुके हैं, एंटर करने वाले हैं। तो गाइस आप देखो, तो गाइस आपको इधर पूल दिखाते हैं। तो भाई देख लो अब गाइस, देखो ये लायन के मुंह से ना, शेर के मुंह से पानी निकल रहा है इधर। और ये ऊपर से मतलब वाटरफॉल से बहता हुआ ना ऊपर, यहाँ मतलब यहाँ आ रहा है और सीधा पूल में, और पूल से सीधा नीचे। ये देख लो आप। वही ये तो मेरे हिसाब से मतलब उन्होंने साफ़ ही नहीं किया है शायद, तो थोड़ा गंदा है ये। इनकी डिस्कस हो रही है अभी, मतलब ये नीचे भी है ना थोड़ा, तो ऊपर भी है। तो ये डिसाइड कर रहे हैं, तो ये डिसाइड कर रहे हैं कि मतलब नीचे जाएं कि ऊपर जाएं। हो गया डिसाइड, हो गया डिसाइड पूरा क्या रिजल्ट आया फिर? रिजल्ट ये भी तो पूरे जाके ना थल्ले जाते हैं। ठीक। ये देखो आप भाई, एक मिनट। तेरे ना आई पागला बोर है अपने बंदे। गाइस ये बोर है अपने बंदे। ठंडू को भी पापा
कुछ भी ये देखो भाई, ये देखो भाई, लिटरली मतलब इधर आके टच हो रहा है, मतलब पानी इधर आके टच हो रहा है। पीछे देखो guys, literally सो गाइस, जिसे वीडियो अच्छी लगे चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। सो मिलते हैं आगे आपको एक और न्यू वीडियो में।